यदि हम चाहे जैसे हो भगवान का भरोसा दृढ़ रखें तो आज भी भगवान है, आज भी भगवान अपने भक्तों की रक्षा करते हैं। भगवान संभालते, भगवान न संभाले तो ऐसी प्रचंड माया है कि हम सब न जाने कहां बहकर खड़े हो जाए, लेकिन वो कृपा से वो हमारे अवगुणों को, हमारे दोषों को न देखकर केवल अंदर के भाव को देखते कि ये मेरे से जुड़ा है, ये मेरा अपना है, बस इसी बात से भगवान कल्याण कर देते।